पर्यावरण जनजागृतीसाठी सहा ऑक्टोंबर दोन हजार बावीस रोजी कन्याकुमारी येथून सायकलने संपूर्ण भारतातील अनेक राज्यातील गावांना भेटी देत व पर्यावरण जनजागृती करत संघाचे कार्यकर्ते रॉबिन सिंग राहणार हटवा कानपूर उत्तर प्रदेश येथील रहिवासी असलेले दिनांक सहा जानेवारी रोजी कारंजा येथे ग्रीन इंडिया मुवमेंट असा संदेश घेऊन दाखल झाले यावेळी विदर्भ न्यूजला त्यांनी छोटे मुलाखत दिली त्यांनी सांगितले की कन्याकुमारी तमिळनाडू येथून सायकल द्वारा यात्रा करत पर्यावरण संरक्षण जनजागर अभियानास प्रारंभ केला आहे या अभियानाचा समारोप अकरा मार्च दोन चो हजार चोवीस रोजी भोपाळ मध्य प्रदेश येथे होणार असल्याचे रॉबिन सिंग यांनी सांगितले कारंजा लाड सायकल प्रवास अठ्ठावीस हजार किलोमीटर झालेला असल्याचे सुद्धा यांनी यावेळी सांगितले यावेळी विदर्भने उच्च प्रतिनिधी अक्षय लोटे यांनी रॉबिन सिंग यांना पुढील यात्रेसाठी शुभेच्छा दिल्या छः अक्टूबर दो कन्याकुमारी तमिलनाडु से पर्यावरण संरक्षण के लिए कार अभियान शुरू किया था अभी तक मुझे चार सौ सत्तावन दिन हुए थे इन चार सौ सत्तावन दिनों में भारतवर्ष के तमिलनाडु केरल कर्नाटक आंध्र उड़ीसा झारखंड बंगाल आसाम मेघालय त्रिपुरा मिजोरम बिहार यूपी उत्तराखंड पंजाब हरियाणा दिल्ली राजस्थान गुजरात महाराष्ट्र इन राज्यों को होते हुए आगे छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के भोपाल ग्यारह मार्च दो तक पहुँचना है अभी तक अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी और लगभग अस्सी परसेंट तक भारत के तमाम हिस्सों को जा के मैं यहाँ पहुँचाऊँ यहाँ से वासिम जिले से नागपुर की ओर हम जा रहे हैं केवल एक ही बात है कि जिस जगह हम रहते हैं हम सबको उस जगह को स्वच्छ रखना है संकल्प लेना होगा कि आसपास जितनी भी गंदगी हमको दिखती है उसको हम ख़त्म करें और पानी हवा और अन्य तो इसके प्रति हम संवेदनशील होकर के एक बार चिंतन करना शुरू करें तो निश्चित रूप से हम सब इस पर कामयाब हो सकते हैं और पर्यावरण संरक्षण के लिए जो हम अभियान कर रहे हैं उसमें हम सफल हो सकते हैं यही उद्देश्य है धन्यवाद अक्षय लोटे विदर्भ न्यूज़ करंजला